Good morning, students. I am Rajeshwari Patro, your English teacher from Kendriya Vidyalaya CRPF Mokamaghat. Welcomes you to our English class. My dear students, in our previous class, we have discussed question answers from the poem Teamwork, and we have discussed in such a session, Let's Talk and the things that different family members decide. Now, today we are going to start our next question. Let's write. Now, in the puzzle, find the words given in the column. Notice that these words are formed by joining two words. One is done for you. Now, you can see that here it is written sometimes. Okay? So, here it is written sometimes. So, sometime is a word which is combination of two words, that is some plus time. वैसे दो दो शब्दों को मिलाकर एक शब्द बनाया गया है, ठीक है? बिल्कुल उसी तरह हमें जो नीचे दिए गए कुछ कंबाइंड वर्ड्स जो है उनको ये जो पजल बॉक्स में चुनना है कहाँ पर है ये, और हमें और भी कुछ नया वर्ड्स जो है उसको ढूंढना है और उसके ऊपर सर्कलिंग अनसर्कल करनी है, ठीक है? सो everyone is there in the first column. You can see that here it is everyone. Okay? Everyone. So, everyone is also a combination of two words, that is every and one. Okay? Now, basketball. You can see that basketball is here in this column. So, basketball is also a word which is combination of two words, that is basket plus ball, ball is equal to basketball. Okay? Now, nobody. Now, just search, where is nobody? Nobody is. Okay? So, you have to encircle like this. Nobody is combination of two words, that is no plus body is equal to nobody. Now, teamwork. Teamwork is there in the third row, that is T-E-A-M, team work. Okay? And you have to encircle this word. So, you know that teamwork is also a combination of two words, that is team plus work becomes teamwork. Okay? Now, baton. Do you think baton is the combination of two words? Yes, it is the combination of two words, that is bat and on. So, it becomes baton. You can find these in the third column. Jul. लंबे लंबे जो खंबे जैसे लगते हैं वो उसको कॉलम कहा जाता है, एंड जो स्लीपिंग लाइन्स हम लोग देखते हैं उसको रो कहा जाता है, ठीक है? तो हमें अभी देखना है चौथा कॉलम में बैटन है, तो हमें उसको अनसर्कल करनी है. हियर इट इज बैटन. ओके, नाउ वी कैन फाइंड आउट सम मोर वर्ड्स आर आल्सो देयर. Here you can see that handsome. Hand plus some becomes handsome. And we can see that here it is standby. Standby is also a combination of two words, that is stand plus by. Okay. So you have to prepare some more words. You have to collect some more words from this puzzle box and you have to encircle them. Now, you can see that in this question, let's write a poem. हमें अभी एक कविता लिखने के लिए बोला गया है. बेटा कविता लिखना, this is a part and parcel of क्रिएटिव राइटिंग. क्रिएटिव राइटिंग रचनात्मक लिखन होती है. सो क्रिएटिव राइटिंग का यह एक पार्ट है.
सो चलिए शुरू करते हैं लिखना. आई हैव अ काइट बट नीड अ फ्रेंड टू फ्लाई इट विथ. आई नो ए सॉन्ग बट नीड समवन टू हियर इट. आई हैव अ बॉल बट नीड समवन टू कैच इट. देखो मेरे पास ये सारी चीज़ें हैं लेकिन ये खेल को तथा ये कार्य को संपूर्ण करने के लिए मुझे किसी और की सहायता चाहिए. तो वही हो जाती है ना बेटा, जब टू और मोर पीपल जॉइन देयर हैंड्स टुगेदर टू डू अ पर्टिकुलर पीस ऑफ वर्क इज कॉल्ड इज अ टीम वर्क, यू नो. सो वी हैव टू फ्रेम सम मोर सेंटेंसेस. सो दिस कुड बी लाइक दिस. यू कैन राइट डाउन दैट आई हैव अ चार्ट. ओके, आई हैव अ चार्ट पेपर बट आई नीड someone to draw a beautiful drawing. I need someone to draw a beautiful drawing. मेरे पास एक चार्ट पेपर है लेकिन मुझे drawing करने के लिए मुझे किसी और की सहायता चाहिए. Okay? Now we can also write that I have a pair of badminton बट आई नीड समवन टू प्ले. बैडमिंटन जो है दोनों के बीच खेला जाता है, आप जानते हो, उसमें रैकेट होती है, कॉर्क होती है. केवल अकेला कोई बंदा अपने से नहीं खेल सकता है. सो आई हैव अ रैकेट बट आई नीड समवन टू प्ले. बिल्कुल उसी तरह हम लिख सकते हैं कि आई हैव अ स्कूटी बट आई नीड समवन टू लर्न इट. मेरे पास एक स्कूटी तो है लेकिन उसको सिखाने के लिए मुझे किसी और की मदद चाहिए. ठीक है, तीन सेंटेंसेस हम अभी बना चुके हैं और चौथा जो सेंटेंस है आप लोग अपने तरफ से बनाओगे कि आपके पास कोई चीज़ है लेकिन वही कार्य को संपूर्ण करने के लिए आपको किसी दूसरे की सहायता की ज़रूरत है. सो लास्ट सेंटेंसेस फॉर यू. You should frame it and you should write down in your copy and book both. Now move towards the fun time. Make group of 10 and present one of the following activities in the class. Okay? अभी आप लोगों को क्या करना होगा, ये जैसे कि हमारा विद्यालय अभी बंद है लेकिन यहाँ पर ये लिखा गया है हमें 10-10 बच्चों को लेके एक ग्रुप बनानी है. और ग्रुप बनाने के बाद क्या करना है, हमें निम्नलिखित जो काम दिए गए हैं या तो हम एक स्किट या नाटक पेश कर सकते हैं. सॉन्ग, एक ग्रुप सॉन्ग जो होती है आप लोगों को पता है, रिपब्लिक डे, इंडिपेंडेंस डे के अवसर पर ग्रुप डांस, ग्रुप सॉन्ग वगैरह हम लोग शो करते हैं, है ना. तो ग्रुप सॉन्ग बनानी है या फिर ग्रुप डांस और पेंटिंग ए चार्ट फॉर द क्लास. हमें विद्यालय के लिए चार्ट को पेंटिंग करना है और मेकिंग पेपर बैग्स फ्रॉम ओल्ड न्यूज़पेपर, जो मैंने बताया था. अगर आपने मेरा वो पेपर बैग्स बनाने के लिए जो वीडियो आप लोगों ने अगर कभी फंडे वर्क एजुकेशन क्लास में मैंने शेयर किया था, अगर आपने देखा है तो वो आप बना सकते हो पेपर बैग्स. ओके, अगर आपको चाहिए तो वो वीडियो मैं आपकी क्लास में भी शेयर कर लूँगी. नाउ ये सारे काम आपको ग्रुप में करना है. अगर आप लोगों को हमें कभी मौका मिलेगा ये फंडे में करवाने के लिए ग्रुप सॉन्ग, ग्रुप डांस वगैरह, तो हम जरूर करके दिखाएंगे वर्चुअल मोड पे. नाउ से लाउड, आपको लाउडली बोलना है. वी समटाइम्स यूज शॉर्ट फॉर्म्स फॉर सम वर्ड्स. फॉर एग्जांपल, आई एम एंड आई एम, आई हैव फॉर आई हैव. These shortened words are called as contractions. बेटा हम लोग क्या करते हैं, not, N-O-T, not लिखे बिना हम N apostrophe T लिख देते हैं, है ना. So वो भी not ही है. इसको contraction form कहा जाता है बेटा. contraction form का मतलब ये हुआ कि वही शब्द को हम छोटे आकार में लिख देते हैं. ठीक है, तो नीचे कुछ दिए गए हैं. We will, देखो ये सारे जो contraction form है इसको आपको अपने copy में लिखना है. राइट कंट्रक्शन फॉर्म फॉर द फॉलोइंग फ्रेजेस. ठीक है, ये जो नीचे दिए गए फ्रेजेस है उसके लिए भी हमें कंट्रक्शन फॉर्म में, उसको भी कंट्रक्शन फॉर्म में ही लिखना पड़ेगा.
पड़ेगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। हेज़लनट कैसे लिखा जाएगा? हेज़लनट विल बी रिटन एज, ओके, हेज़लनट। नाउ डू नॉट, डी ओ एन एपोस्ट्रोफी टी, ओके। हैव नॉट, हो गया, हैव नॉट हो गया। नाउ आर नॉट, एन नॉट जो है उसी के बीचों बीच अगर आप एपोस्ट्रोफी डाल दोगे तो वो हो जाएगा। ठीक है, राइट द फुल फॉर्म्स ऑफ द फॉलोइंग। अभी हमें फुल फॉर्म भी लिखनी है, नीचे दिए गए जो शब्द हैं उनका फुल फॉर्म्स लिखना शुरू करते हैं। ठीक है, यहाँ पे वैंट लिखा हुआ है, सो इसका फुल फॉर्म हो जाएगा डब्ल्यू ई आर ई, वेयर नॉट, ओके। उसके नीचे क्या आएगा, वॉज नॉट, ओके। सी विल, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे सी विल, ओके। नाउ हु इज, उसके नीचे तो दिया हुआ है, वो हो जाएगा आपका हु इज। सो आज की क्लास में इतना ही बच्चों, अगली क्लासेस में आप लोगों का वर्कशीट लिया जाएगा टीम वर्क का, सो इसीलिए प्रिपरेशन आप लोग बहुत अच्छे से कर लीजिए। धन्यवाद बच्चों।